ऑप्शन सी Welcome to our Veer Shaiva Gurudham, Hyderabad. We are so happy that you have closed to visit us in the pilgrimage to India by you. This Gurukulam is connected on the land gifted as donation by at the Parameshwara temple, of the temple to me as a represent that holy chain on 2014. This happened after the starting the adjacent temple.
This Veda Pathshala is now running courses for the training of boys into full-fledged Purohits who will perform all types of pujas in temples or if necessary visit devotees, please and perform them. He is proficient in Sanskrit language, as you are already aware of, as you are also his student is Gurukulam every day morning. Students performing Ganesh Puja, Rudra Abhishekam with Rikasan of Namakam and Chamakam. The Chamakam mantras in the evening again they will study and perform Sri Lalita Sahasra Nama Parayanam, including the Ashtottara Satanamavali. He is also an expert teacher in first bar. Ganesh got ready? He is teaching Ganesh Swami, Vastu and Jyotisham. Vastu and Jyotisham. Hindu Dharma, you have already started using in a foreign land and a barren land and touch bears of Hindu Dharma. Pray Bhagavan Shiva and Maha and Ma. Let us know that this Indian institution run purely on donation devotees. If you have satisfied with our efforts here, you may be help running the through donation donation, be it in the form of money or materials required by the students. You may also suggest improvement in if any way, so that all of us can take this school to great highest of learning. I can give this copy to the everybody, the foreigners, you can study them, because I don't know your foreign language in Russia. I don't know Russia language. I will give this one copy to study there to maybe help you others also. This is my request. Here my assistant, my cell phone number also here. This address. स्वागतम सुस्वागतम. मैं मुंबई से मेरे तंत्र दशा मंत्र के गुरु जी को आस्था नमन करते हुए हमारे मल्लिकार्जुन शास्त्री जो है, इन्होंने हमें मंत्र और रुद्र पठन करते हुए अपने जो ये 3 महीने से ऑनलाइन द्वारा जो रुद्र पठन करता है, और रुद्र में कैसे होना चाहिए, रुद्र क्यों सीखते हैं, रुद्र कैसे बोलना चाहिए, रुद्र में गलत शब्द से बोलने से क्या उनका मंत्र का लोप हो जाता है, वैसे ही कैसे उनको चरितार्थ करना चाहिए. उन्होंने बहुत कष्ट किए. जब भी हमें अगर कहीं भी कोई भी चीज का, अगर कोई वाक्य का या मंत्र का उदात्त अनुदात्त स्वरित जैसे कोई भी शब्द है, कोई भी मंत्र है, कैसे होना चाहिए, उसकी लयबद्ध होनी चाहिए, वैसे बहुत ही अगर देखने जाएगा बहुत विद्वान जैसे महंत और एक बड़े गुणी गुरुजी है, उन्होंने बहुत सारे, ये 10वां एडिशन है, मतलब 1 से 10 तक उन्होंने जो सभी यहाँ से लेके देशों तक, अन्य परदेशों तक, रशिया ही नहीं केवल यूके और अन्य देशों में भी जितने विद्यार्थीगण उनको पढ़ाया है, हिंदी तेलुगु मराठी और कन्नड़ा, इनको अपने हर भाषा के ऊपर प्रभुत्व होते हुए हमें ये सार्थ अभिमान है कि ऐसे गुरु हमें मिले, आगे मिलते रहे. प्रभुपाद डॉक्टर चंद्रशेखर ने, स्वामी जी ने जो हमें ये अवसर दिया है, उसके लिए हमें उन्हें बहुत बहुत धन्यवाद. कृपया स्वामी जी आप ये जो चला रहे हैं उसके लिए सभी को ये
भाग मिला है उसके लिए और बहुत सारे, जैसे आज का दसवा समाप्त, दसवा रुद्र पठन समाप्त हुआ, उसके लिए ऐसे हमेशा हर पाठ के समाप्ति के पर यह अवसर मिले, आपके जैसे गुरुओं का आशीर्वाद मिले, यही मैं कहते बहुत ही धन्यवाद। Mr. Mallikarjun is a post graduate in this education. He was studied in Sri Sairam 6 years. Thereafter, Kashi Jagatguru, 7 years. Totally 13 years he learned this education. He came with full teacher here. Good part teacher here. That is, I am very thankful to him because he is smart to me, even though I am very thankful because he is helping to me. There is no difference between both of us. Understand? He is my patron. Not only America, England, Russia. You know, he is telling me, very well telling or not. He is acha bol rahe, nahi bol rahe. Aapko samajh mein aa rahe na? Aisa bol rahe, inhe saath mein milna. अपना ये गुरुकुलम का फॉरेन स्टूडेंट टू हैंडल बट ही सो नो क्यूरेटिव एंड सो टेक्निकल स्ट्रॉन्ग दैट इवन इन पीपल फ्रॉम अदर कंट्रीज वेयर ही टॉट इन अ सच अ वे where even each and every guy who was participant has understood the language of Hindi, Sanskrit, Telugu, Karnataka, all the language he has taught in a very swara yukta and laya baddha. That is most important when we learn a rudra. So I would thank you so entirely to Sri Mallikarjuna Mahaswami ji. जो है ना ये स्वर्ग दिया, ये स्वर्ग का जो है ये दादों का सहाय से जो मैं बना रहे पूरा वर्ल्ड में ये वीर से गुरुकुल ने ऐसा सिखा दे बोल के सब लोग सीखना, सब लोग शिव भक्ति के होना बोल के मैं रोज प्रार्थना करता हूँ भगवान और कुछ नहीं। फिर आप लोग जब ऐसा सीख लिए आई एम वेरी हैप्पी। जय मंगलम जय श्री गुरुभ्यो नमः श्री शिवाभ्याम नमः। प्रथम काशी पुण्यक्षेत्र एवं श्रीशैल पुण्यक्षेत्र के आदि दंपतियों को अनंत कोटि प्रणिपात समर्पित करते हुए आश्रयदाता विद्या गुरु स्नेह स्वरूपी श्रीमद काशी जगत गुरु महास्वामी जी डॉक्टर चंद्रशेखर शिवाचार्य महास्वामी जी उनके चरणों में अनंतानंत कोटि साष्टांग प्रणिपात समर्पित करते हुए और नूतन जगत गुरु डॉक्टर मल्लिकार्जुन विश्वाराध्य शिवाचार्य महास्वामी जी को भी अनंतानंत कोटि साष्टांग प्रणिपात समर्पित करते हुए हमारे विद्या गुरु आज वीरशैव केवल वो लोग ही स्वरयुक्त नहीं, आज हम लोग इस स्थान पर काशीपीठ के द्वारा जो देश नहीं विदेशों में विदेशी लोगों को भी ये स्वरयुक्त सिखा रहे हैं, ये इसका अनुग्रह मूल मूल अपने षड्स्थल ब्रह्मा चंद्रशेखर शिवाचार्य महास्वामी जी को भी अनंतानंत कोटि साष्टांग प्रणिपात समर्पित करते हुए और इस वीरशैव गुरुकुल के समस्त सद्भक्तगण और सदस्य और आज विशेष रूपेण जगद्गुरु विश्वाराध्य गुरुकुल के प्रथम कक्षा से लेकर के और अभी दशम कक्षा जो समाप्ति का कार्यक्रम हम लोग जो कर रहे हैं
जो भी प्रत्यक्ष और परोक्ष से देखने वाले और जंगमवाड़ी मठ के तरफ से जितने भी देख रहे हैं इस कार्यक्रम को, उन सभी को बहुत ही धन्यवाद। और हम लोग ऐसा क्यों सीखना चाहिए, क्यों हमें ये रुद्र का जरूरत है, क्यों काशी पीठ के तरफ से रुद्र का भी शिक्षण हो रहा है और वास्तु का भी शिक्षण हो रहा है और ज्योतिष का भी हो रहा है, अभी न्यूमरोलॉजी अर्थात संख्या शास्त्र का भी पठन करवा रहे हैं और स्तोत्र पाठा और सूक्त पाठा ऐसे क्यों हम लोग ऑनलाइन ले आके क्यों करना चाहते हैं। और जगतगुरु महास्वामी जी का अत्यंत वात्सल्य यही है कि हम लोग सीखकर केवल हम लोग ही धन्य नहीं होना चाहिए। ये वेद क्यों है, वेद है मानव मन कुल के लिए है, मानवों के लिए है। और मानव जो है इस धरती पर जन्म लेने के बाद वो साक्षात परशिव परमात्मा को जान यदि नहीं जाना तो क्यों आए इस धरती पे। तो इसलिए हर रोज अपना संस्कृति को नहीं भूले और अपना धर्म को सदा ऊंचा रखने के लिए, और महास्वामी जी का अत्यंत करुणा रहा और इसी के वजह से आज विगत 2 साल, अभी अक्टूबर 26 तारीख आएगा तो 2 साल संपूर्ण ऑनलाइन क्लास का होगा, ये हम सबका सौभाग्य की बात। और इस कार्यक्रम को अभी तक कम से कम 1000 अधिक विद्यार्थियों को हम लोगों ने, यानी मैं अपने ज्योतिष गुरु जी गणेश शास्त्री जी भी हैं और वेद गुरु जी के जो संजय स्वामी जी हैं और दहिवड़कर मठ के बृहन मठ के स्वामी जी शरस्थल ब्रह्म गुरुसिद्ध मणिकंठ शिवाचार्य महास्वामी जी भी है और संस्कृत सिखाते हैं तिरुपति से कुमारी बागेवाड़ी मठ ये भी सिखाते हैं, ऐसे सब शिक्षकों का जो जितने भी हो रहा है 2 साल से यही है, सबको अनुकूल करना चाहिए। अब सब लोग तो आके पाठशाला में तो नहीं सीख सकते हैं सब कुछ, कम से कम आपका जो घर के अंदर दैनंदिन जीवन में आप अपना पूजा करना चाहिए, अपने धर्म को भूलना नहीं चाहिए। इसी दृष्टि से ऑनलाइन का लेना हो गया, इसीलिए अभी तक 1000 से अधिक लोग सीखे हैं, मतलब कितना सौभाग्य की बात है। और कम से कम 15 देशों में हम लोगों का और भी धर्म बढ़ाने का कार्य योगदान हो रहा है, ये हम लोगों का बहुत सौभाग्य की बात है। ऐसे ही और भी उत्तरोत्तर भी वृद्धि होते रहे। और ये रुद्र पठन करने से क्या फल मिलता है, ये विशेष रूप में आज हम लोग बहुत विशेष रूप से प्रारंभ से गणपति पूजा किए, अभिषेक किए नाना विध द्रव्यों से और रुद्राभिषेक संपन्न हुआ। क्यों हमें रुद्र को पढ़ना चाहिए, विद्यासु श्रुति रुत्कृष्टा तत्रैका दशमी कहते हैं शास्त्र, अर्थात सभी विद्याओं में वेद विद्या सर्वश्रेष्ठ कहा, सभी विद्याओं में वेद विद्या सर्वश्रेष्ठ है। और वेद विद्या में यदि कोई है तो सर्वश्रेष्ठ वो कहते हैं श्री रुद्रम। श्री रुद्र ही क्यों, क्योंकि वो 11 जो अनुवाक है नमकम के, उसमें जो 8वां अनुवाक है उसमें नम शंभवे चमयो भवे च नम शंकराय चमयस्कराय च नम शिवाय च शिवतराय च नम शिवाय, पंचाक्षरी महामंत्र इसी रुद्रम के ही अंदर ही है, कहीं और जगह नहीं। हम लोग सुप्रसिद्ध इसलिए श्री रुद्र बहुत फेमस हुआ। और रुद्राभिषेक पढ़ने से क्या है, शास्त्रों में कहते हैं क्षुद्र रोग विनाशंच उद्धृत क्षाम नाशनम अधृढ़ शत्रुनाशंच रुद्राभिषेचनात्मन। यदि रोग से रोगों में बहुत अत्यधिक बड़ा रोग आपको यदि आए तो वो सारे रोग जो है विनाश हो जाता है, कहते हैं केवल एक रुद्राभिषेक करने से। उद्धृत क्षाम नाशनम, यदि बारिश ज्यादा होना यदि कमी होना और वातावरण में हम लोगों को
कुछ गड़बड़ हुआ, ज्यादा हुआ, कमी हुआ, तो हम वातावरण को भी अपने कंट्रोल में रख सकते हैं रुद्राभिषेक करके, रुद्र पठन करने से। और कहते हैं अदृढ़ शत्रुनाशंच, कितना भी बड़ा शत्रु हो रुद्राभिषेक करने पर बड़े से बड़े शत्रु विनाश हो जाता है। शत्रु विनाश होना मतलब उनको विनाश नहीं करना, उनके अंदर जो रहने वाला शत्रुत्व तो बुद्धि है उसको विनाश करके सबसे मित्रत्व भावना कराता है। और सारे वेदों का सार माना जाता है इस रुद्र। ऐसा रुद्र आप सब लोग सीखना बहुत आनंद की बात है। और आप अपने घर में हर रोज, या हो सके तो सोमवार, नहीं हुआ तो मास शिवरात्रि को, ऐसे अपने अपने अनुकूल के दिन हर रोज इस रुद्र को पठन करना चाहिए। ऐसा मैं इन्ही वचनों को सभी को कहते हुए काशी जगत गुरु महास्वामी जी को और सदगुरु मेरे विद्यागुरु चंद्रशेखर शिवाचार्य महास्वामी जी को और अपने श्रीशैल के जो वर्तमान मूल प्राध्यापक और चंद्रशेखर शिवाचार्य महास्वामी जी के प्रियतम शिष्य हमारे वेद गुरु भी है, उनके जो मल्लिकार्जुन शास्त्री जी है उनको भी मैं नमस्कार करते हुए इस कार्यक्रम को समाप्त करना चाहता हूँ। जय मंगलम, जय हर नम, महामंगला। ओम ओम मंगलम, ओम कार मंगलम, ओम मंगलम, ओम कार मंगलम, ओम नमः शिवाय मंगलम, सारे मंगलम, सारे मंगलम, महामंगलम मंगलम शेखार मंगलम सिद्ध बुद्ध दाने सुरवे मंगलम सुरवे मंगलम वाचार मंगलम वा मंगलम वाचार मंगलम वाद भेद तोरनाथ गुरवे मंगलम या मंगलम या कार मंगलम या मंगलम या कार मंगलम ओम मंगलम ओम कार मंगलम ओम मंगलम ओम कार मंगलम ओम नमः परमात्मा गुरवे मंगलम सात गुरवे मंगलम सात गुरवे मंगलम ओम हिरण्यपात्रम मधो पूर्णम दधाते मधव्यासने ते एकधा ब्रह्मणम उपहरते एकधैव यजमानाविष्टे श्री
सद्गुरुदेवताभ्यो नमः कर्पूरमहाङ्गणैराजन्दर्शयामि निराजनानन्दं शुद्धात्मनेयं समर्पयामि नमस्करोमि अथ मन्त्रपुष्पं हरः ॐ राजाधिराजाय प्रसय्यसायि शुभमस्तमित्यं लोकाः समस्ताः सुजनाः